Say happy birthday, everyone. गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है 13 अगस्त और आज है शानवी का बर्थडे, इसलिए हम पहुंच गए हैं शानवी के स्कूल और कुछ चॉकलेट्स और पेंसिल्स हमने बच्चों में बांटी हैं। तो शानवी ने भी अपनी क्लास के बच्चों के साथ थोड़ा सा इंजॉय किया और फिर कुछ फ़ोटो वगैरह हमने यहाँ पे उसके साथ खींचे और फिर हमारे साथ ही ये घर आ जाएगी क्योंकि बाकी पार्टी फिर घर पर ही है। और साथ ही आज मैं आपको यहाँ का कैंपस कैसा स्कूल है, आप पूछते हो ना कि शानवी के स्कूल के बारे में भी कुछ बताइए, तो कौन से स्कूल में आपके बच्चे पढ़ते हैं, वही सारी चीज़ें मैंने आज आपके साथ यहाँ पे शेयर की हैं। तो ब्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो बने रहिए मेरे साथ। अभी शानवी तो खुश हो गई है क्योंकि इसकी क्लास के साथ तो इसने इंजॉय कर लिया, लेकिन मृदुल अभी खुश नहीं है, इसलिए इसकी क्लास में भी हम जा रहे हैं और अभी मृदुल भी खुश हो गया है। तो चलिए दिखाते हैं आपको यहाँ का कैंपस। सबसे पहले तो मिलवाती हूँ यहाँ के चेयरमैन से। चेयरमैन यहाँ के आर्मी से रिटायर्ड कर्नल हैं, तो डिसिप्लिन भी स्कूल का बहुत ही अच्छा है। हर एक क्लास में सीसीटीवी कैमरास लगाए हुए हैं, तो यहीं से बैठ के वो सारी क्लासेस में भी वॉच रखते हैं, स्टूडेंट्स के ऊपर भी और टीचर्स के ऊपर। हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं पहुँच गई हूँ शानवी के स्कूल। बहुत कम ही मैं यहाँ आती हूँ क्योंकि बहुत फेथ है हमें यहाँ स्कूल के स्टाफ मेंबर्स पे, स्पेशली चेयरमैन सर के साथ। तो अभी मैं मिलाती हूँ आपको, चेयरमैन सर ही कुछ बताएंगे स्कूल के बारे में। और हाँ, आज मैं आपको स्कूल का टूर भी करवाऊँगी कि किस तरह का स्कूल है। आप पूछते हो ना कि बच्चे मेरे कैसे स्कूल में पढ़ते हैं, तो वो सारी चीज़ें आज मैं यहीं पर आपको ब्रीफ करवाऊँगी। तो चलिए पहले मिलते हैं, ये हैं चेयरमैन सर यहाँ के। First of all, I must thank you for giving us this honor to speak on such a great platform. I am Colonel Balwan. I am the chairman of Lord's Convent School, Sarkaghat, Himachal Pradesh, India. I must tell you, the idea of establishing Lord's Convent came to me when I thought there was no good school here. So, we started with this project 16 years back, and since then, with God's great parents' help and children's talent, there has been no looking back. Our students, which initially in 2005 started with a strength of 77 students, has today 759 students on rolls. And as I look back, based on the previous achievements, Lord's Convent School is the best school, not in India alone, in whole the world. Our students are the best, and I'm sure and I confident that as I thought I should produce my young lords who should be the best in the whole world, I have been able to meet the target that I set to myself at that point of time when I started the school. Friends, Lord's Convent has been a singularly pioneer institution which has provided the best academic education and given the platform for the overall personality development of the children, along with the Indian social, spiritual, moral and cultural values. I must tell you about the academic excellence. Depending upon the external examinations which were conducted by the authorities, wherein we had no say or role to play. In the Saini school, we had 14 students qualifying. In Army Public School, is the premier institution in the entire Indian Army, we had 9 students selected. In the Jawahar Navodaya Vidyalaya, we had 8 students selected. It is a record in the whole of India. No students at all of this strength from any single school have been selected. In the board classes, I am proud to tell you that recently in the 10th class, we had top 7 students
in the top 7 students in Himachal Pradesh Board of School Education. We had 4 students. The first student in Himachal, Ms. Transh Verma, is my student. Two girls, Dhriti and Pranjali, they got 4th position, and RN, he scored 7th position. So in top 7 position, we had 4 students selected. It is really a great, a rare honor for me to be chairman of these worthy children and talented parents who have been cooperating with my dedicated and experienced staff. Okay, sir. Can I see your campus? You are definitely welcome. It will be a pleasure showing you my campus. And it is a very simple and small school at the present juncture. But the kind of area that we are in, we are really doing a great social service. And my students, when they go to Delhi, then go to Bangalore, they go to Chennai to meet their friends, their relations, other Chandigarh. It is surprising that my students academically are better than the students who are studying in one of the most renowned public schools in India, in Delhi, Chandni Mandir, Bangalore, and any of these places. Okay, thank you, sir. तो चलिए दिखाते हैं आपको यहाँ का कैंपस. सबसे पहले तो मैं ये दिखाऊँ आपको कि यहाँ के स्टूडेंट को ये प्रधानमंत्री मोदी जी ने कौन सा अवार्ड दिया है, क्या है ये चीज़. तो ये भी हम चेयरमैन सर से ही जान लेते हैं ताकि आपको भी अच्छे से पता लग सके. स्टॉप द मूविंग बस ओके व्हिच कुड हैव रिजल्टेड इन सीरियस एक्सीडेंट एंड लॉस ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी. प्रफुल्ल शर्मा ही एक्टेड in a very bold, applied brake all of a sudden, and thereafter the bus was stopped and the accident was averted. We had forwarded his name and he was awarded at the block level, at the district level, Himachal level, as well as ultimately he was honored by Honorable Prime Minister Mr. Narendra Modi on the Republic Day functions. And he was given National Bravery Award. It is an honor for the Sarkaghar, and he is the only one, and only one so far, who has been awarded like this. It is a matter of pride for all of us. Bravery Award. Okay. तो ये देखा आपने कि यहाँ के स्टूडेंट्स ब्रेवरी अवार्ड से भी सम्मानित हो चुके हैं. कम नहीं है यहाँ के स्टूडेंट. और इसके बाद ये आपको फिर मैं कैंपस भी दिखाती हूँ. तो नीचे ग्राउंड में बच्चे खेल रहे हैं. और बाकी बहुत डिटेल में तो मैं नहीं दिखाऊंगी क्योंकि स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, डिस्टर्बेंस होती है, अच्छा नहीं लगता. ये थोड़ा सा दिखा रही हूँ. ये स्मार्ट क्लास पे ही बच्चों को पढ़ाया जाता है. कोई भी लेक्चर हो आप सुनिए खुद. इसके बाद ये कंप्यूटर लैब मैं आपको दिखा रही हूँ. यहाँ पे पुराने से लेके नई टेक्नोलॉजी के सारे कंप्यूटर्स रखे हुए हैं ताकि बच्चों को पुराने से लेके नई तक सारी टेक्नोलॉजी के बीच का अंतर, हर एक चीज़ मतलब समझाई जा सके अच्छी तरह से. इसके बाद फिर ये मृदुल की क्लास में मैं आपको लेके जा रही हूँ. तो यहाँ पर छोटे बच्चों को संभालना तो आपको पता है ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल का काम होता है. तो सबसे ज़्यादा दिक्कत तो मुझे लगता है कि इन्हीं टीचर्स को होती होगी. लेकिन स्टाफ यहाँ का बहुत ही अच्छा है, बच्चों को बहुत ही अच्छे तरीके से मैनेज करके रखते हैं. और इसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ की बिल्डिंग. सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट काम होता है मार्केट साइड में इस तरह से बिल्डिंग का अरेंजमेंट करना, लेकिन यहाँ के चेयरमैन सर ने बहुत ही अच्छे तरीके से हर एक चीज़ को अरेंज करके रखा हुआ है. और सबसे ज़्यादा फोकस वो देते हैं बच्चों की इस तरह से स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ पर. और यही चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है इस स्कूल की, क्योंकि अगर स्पोर्ट्स में बच्चा रहेगा तो ही वो हर एक एक्टिविटी में सबसे आगे उभर के आता है. इसके बाद ये थोड़ा सा मैं आपको दिखा रही हूँ किस तरह से बच्चे रीडिंग कर रहे हैं. हिंदी क्लास यहाँ पे चली हुई है, ये सेकंड क्लास है.
साथ ही ग्राउंड में कुछ एक्टिविटीज़ चली हुई हैं। ग्राउंड यहाँ का पीछे बैक में भी है बड़ा वाला, तो वहाँ पे मैं आपको नहीं लेके जा रही हूँ। और ये शानवी की क्लास मैंने आपको दिखाई, नहीं तो शानवी बोलती कि मामा मेरी क्लास में तो आए ही नहीं। और इसके बाद कुछ ये हायर क्लासेस मैं आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि बच्चों की क्लासेस चली हुई थी इसलिए डिस्टर्बेंस मुझे अच्छा नहीं लगा, तो मैंने बहुत डिटेल में आपको हर एक क्लास में जा कर के नहीं दिखाया है, और अगेन आपको ये कैंपस में दिखाया। एंड आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। नेक्स्ट आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोज़ लेके आती रहूँगी। बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।